So hello and a very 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 good morning YouTube and हैदराबाद को क्या हुआ कि ज़रा थोड़े दिनों से बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रही, खाली बरसते रहूँगी बड़ी परेशान करके रख दे रही टोटल. एनी वेज टुडेज़ वीडियो इज़ गोना बी ऑन द ऑटोमेटिक वंडर, यानी अमीरों की एक्टिवा के ऊपर. तो फुली ऑटोमेटिक DCT EVF R1200F. Some influencers even have posted a picture on it saying automatic wali gaadi without knowing what it really is. But then, I'm better than that. So let's take it out and talk. So as you can see, this is the bike and it's pretty dirty. It's pretty dirty. I don't bother cleaning it up because अपन किसी को answerable तो नहीं है. होंडा को जवाब नहीं देना है, कहा वो ये गाड़ी साफ नहीं करे. हाँ, बारिश हो रही तो ऑब्वियसली. अस्सलाम वालेकुम, खैर से भाई. सो लाइक आई वाज सेइंग, हाँ बारिश का मौसम है एंड गाड़ी गंदी होती तो कभी फुली साफ नहीं कर सकते. यू गाइस गॉट टू सी बाइक्स लाइक दैट सपोज टू बी यूज्ड. ऐसा नहीं खाली पूछ के रख रहे हैं, माँ अपना गाड़ी इस्तेमाल भी होती है. सो दिस इज़ अ 2013 वी एफ आर 1200F DCT. इट्स ऑटोमेटिक DCT गियर बॉक्स, 6-speed एंड गाड़ी के बहुत अतरंगी आइटम आए हैं, जैसा कि इसको 2 ऑयल फिल्टर आए थे और एक चीज़ इसकी जो वेल्व एडजस्टमेंट रहता. यू गेट रॉकर आर्म्स एंड स्क्रू एडजस्टर्स ऑन हाफ ऑफ द वेल्व्स एंड शिम टाइप एडजस्टमेंट ऑन द अदर हाफ. इट्स अ प्रीटी टेक्निकल एंड इंटरेस्टिंग बाइक. बैक व्हेन इट केम आउट दिस वाज अ Marvel. This is complete engineering marvel from Honda, and people were just going bonkers. But as in all things technical and complicated, Indians ko samajh mein nahi aayi gaadi and it didn't sell as much. But the plus point is it's a very rare machine. So it's shaft drive, not even chain belt nahi, seedha shaft drive. And in a time where most of the Ninja 1000 ye wo pure ab jo nave showroom ke aa rahe 150-140 horsepower, this thing was 170 plus. So you know, pretty crazy. And it's a V4, but not like the Aprilia's V4. It's pretty different sounding. Let's go ahead, start her up. So riding it is really hilarious, I tell you. And you just sit on the bike and here you have the drive selector, so you put it in drive and off you go. Fucking hilarious. My oh my, the dust. Kya dhule bhai. Yesterday night I had to come back home. You know, I dropped my Tiana. As you all know, I picked up a mini JDM project. Achhi deal mein aayi thi apne ko, to AP number ki Nissan Tiana V6. A lot of you Saudi boys might know it as the Nissan Maxima based platform. It's not exactly a Maxima, but the engine and chassis are the same. So it's a V6 petrol. तो उसको गैराज पे सर्विस के लिए ड्रॉप करके वापस बारिश में भीग लेते आए हम इस पर. यू नो, दिस इज रियली द क्लोजेस्ट थिंग यू कैन गेट टू एन एक्टिवा इन द सुपर बाइक वर्ल्ड, अपार्ट फ्रॉम द DN01 ऑफ कोर्स, जो उसका भी मैं वीडियो बनाया था. दैट इज अगेन वन अनदर यूनिक बाइक. But then the DN01 is seriously underpowered and it's a 2-cylinder. This thing is a fucking V4 and 170 horsepower and automatic. Bole to bhai crazy kar dete hai bhai, you know. And the shaft and all only makes it even more hilarious. Kya dhool uda rahe bhai tum? Maa ke tang. The bike is in D mode. As in she wants the D. So D is drive. You get 2 driving modes basically on this bike. Let me just dipangdol gaan mein khuch jata kya bhai. So you can go D or S. So D is what I like to call docile mode. Ekdam bindas. Activa ke saath chalti gaadi. You know, 50-60 ki speed pe bhi it will go into 6th gear. And then go 4th mein chale gai, 5th mein chale gai. So you know, it's a very seamless way of shifting. So bike feels a lot less powerful than it actually is.
But even though it's in the higher gears, it's a very very torquey motor. Don't get me wrong, there sau mazak ke tha pakad leti ne. And because of it being a V4, woo, all the torque is available right from the low end. So you know, it's a one of a kind experience, you know. Like I tell with a lot of bikes, because अल्हम्दुलिल्लाह से अपने पास सम ऑफ द रेयरेस्ट गाड़ियाँ आते भाई, यू शुड राइड इट वंस. क्या हुआ भाई, लेक्सस लेके कैमरा पूरा रिकॉर्ड करता सब सब सब. द मोस्ट हिलेरियस पार्ट अबाउट दिस बाइक, देयर इज नो क्लच लीवर हियर, देयर इज अ लिटिल हैंड ब्रेक काइंड ऑफ थिंग हियर. Anyways, so you put it in D. You know, back when this bike came out, 2010-11, what time pe, I can only imagine the kind of, you know, reactions people would have given in internationally, because DCT था बाइकों पर पहले भी, बट देन DCT ऑन सच अ पावरफुल व्हीकल, 170 हॉर्स पावर V4 इंजन, एंड एज यू ऑल माइट नॉट नो, आजकल के इन्फ्लुएंसर्स को तो लौड़ा कुछ भी नहीं मालूम, नो ऑफेंस, बट देन द VFR ब्रांड, द VFR बैज इज अ वेरी लेजेंडरी बैज. लोग खाली CBR बोलते हैं, बट द VFR बैजिंग, द VFR नाम के गाड़ियाँ होंडा के सबसे लेजेंडरी गाड़ियाँ रहे हुए हैं. Let it be the VFR 800, which is a dream of mine to own someday. You know, 80s, 90s ke time pe sala single-sided swing arm, ye wo pura technology an de diya tha maine. So you know, the VFR is a very crazy name to reckon with in the market, and it's originally a race bike. V4 Racing was the full name. Daggy. अब उसके बाद जब होंडा फाइनली ये निकाला 1200F, इट्स अ लिटिल बिट ऑफ अ स्पोर्ट्स टूरिंग ओरिएंटेड मॉडल, एंड माइंड यू इट्स फकिंग क्रेजी, ओके, डोंट थिंक इट्स अ स्पोर्ट्स टूरर. और हिलेरियस बात है, गाड़ी दिखने में इतनी ह्यूज दिखती, फोटोज में नहीं समझ में आती, बट इट्स सो फकिंग ह्यूज, बट व्हेन यू एक्चुअली सिट ऑन इट, इट फील्स वेरी अजाइल, निम्बल, एंड यू नो, सो सुकून की है चलाने के वास्ते. यू कांट इवन इमेजिन, ओनली थिंग इट डज हीट अप अ बिट बिकॉज ऑफ द V4 कॉन्फिगरेशन, बट आखिरी कॉमेडी है भाई. I'm planning to part ways with this bike soon, in case any of you are interested, because abhi leke bhi kafi time ho gaya, and I want to go in for a VMAX wala shoot karne time hi nahi mil raha cheezon ko, so now I've put it in sport. Okay, here's the crazy part. Okay, so ATMT ka switch hai idhar, so now you go to manual mode, you go to automatic mode, but when in manual mode इन्हें पैडल्स के जगह यहाँ पे प्लस माइनस इधर ही दे दिया. सो व्हाट हैपेंस इज, इंस्टेड ऑफ प्रेसिंग द हॉर्न, यू काइंड ऑफ प्रेस द डाउन शिफ्ट बटन समटाइम्स, एंड दैट पुट्स यू इन सम रियली रियली स्केरी सिचुएशंस. तो यप, लेट्स गिव हर लिटिल बिट ऑफ बीन्स. हे, हाउ अबाउट वी पॉप अ व्हीली ऑन एन ऑटोमेटिक शाफ्ट ड्राइव बाइक, इज इट पॉसिबल? Like I said, this bike is no slouch. So what I did was manual mode mein first mein halki power ki jhatka bhi li di apan, fir seedha automatic mode mein dal diya. So you can see the gear shifts on this are seamless, but the only thing I dislike is ye to positioning hai theek hai, but drive mode is too docile and S is too aggressive. There's no in between for this bike. अभी देखो अपन इतना जल्दी first से second में shift हो जा रहा हूँ. Just 130 like a joke, man. ओके सर, नाउ सबसे बड़ा डाउट यू गाइज माइट थिंक, अब इसको गियर में चढ़ाऊ पे कैसा रोकना? वेल, नहीं रोक सकते. अगर गाड़ी बंद हो गई तो ढकल के स्टार्ट कर सकते हैं, नहीं कर सकते, बिकॉज गियर बॉक्स इज एंटायरली इलेक्ट्रॉनिकली कंट्रोल्ड फ्रॉम दीज स्विच बटन्स हियर, दैट यू डू हैव अ हैंड ब्रेक, पार्किंग ब्रेक, जो आप खींच के गाड़ी को रोक दे सकते जगह पहले स्पुटर इंडी, बस इसमें उन्हें चिकट पने का गेरा पकड़ लेके बढ़िया थी. ओ
आई जस्ट लव द साउंड इट मेक्स मैन. ये टू ब्रदर्स का एग्जॉस्ट क्या है ज़रा वो डिसेंट साउंडिंग रहता है बिकॉज इट्स अ ह्यूज कैन, बट बेस आखिरी रहता है इसको. अगर एक शॉर्ट रेसफिट एसफिट डाल दिया तो मैं खाऊँ अंगार लग देती गाड़ी खाली. यू नो रियली सॉरी गाइस दैट आई एम गेटिंग, यू नो आई एम बाइंग सो मेनी बाइक्स, स्विचिंग सो मेनी बाइक्स, एंड वीडियो बनाने टाइम ही नहीं मिल रहा बिकॉज बिटवीन द बाइक्स एंड द स्कूल एंड द हॉस्पिटल एंड ऑल दैट बुलशिट खाला शूट करने टाइम ही नहीं मिल रहा. आई वॉन्ट टू मेक लॉट ऑफ टेक्निकल वीडियोज़ फॉर यू गाइस, वो भी नहीं हो रहा, गोल्डविंग का भी नहीं हो रहा. यू नो हर वीडियो में मेरा यही झंडी रोना रह रहा कि भाई मैं वीडियोज़ नहीं बना सक रहा हूँ. तो सॉरी गाइस बिकॉज आप लोगों के कमेंट्स ऐसे रहते हैं, यू गाइस गेट ऑल एनॉयड कि भाई वीडियोज़ ही नहीं बना रहे. That's one thing. The other thing is, all you seasoned riders would, you know, think that on an automatic bike, there's no clutch lever, there's no gear shift, so you can't control the gear and sit on the gear and control the car. But this thing comes with combined ABS and, you know, Lada Lus and all that technology. But still, engine braking on two-wheelers is absolutely necessary. In fact, cars maybe it is necessary. But, so yeah, there's this really crazy thing which I found out on this bike. I didn't read about it anywhere. खुद से मालूम हुआ. एट अ सर्टन स्पीड और एट एनी सर्टन स्पीड इफ यू ब्रेक हार्ड इनफ द बाइक हैज सेंसर्स विच विल मेक द इंजन गो इनटू इंजन ब्रेकिंग मोड. ऑल ऑफ अ सडन इंजन क्या करता है पूरा बोल के पावर रिटार्ट करना शुरू कर देता एंड दैट स्टेज इवन व्हेन यू लीव द ब्रेक्स. सो यू लेट गो ऑफ द ब्रेक्स बट स्टिल द बाइक इज इन रिटार्डेशन मोड बोल के बढ़ जाते रहती. ओनली व्हेन यू प्रेस द एक्सीलेटर देन द ट्रांसमिशन गेट्स फ्रीड अप एंड यू नो यू आर गोइंग. सो आई फील दैट्स अ रियली गुड feature because braking next level is ki S1000 level ki hai braking. You know S1000 is the pinnacle of braking according to me. Wo level ki braking de diya hai main. But still uska downside ye hai ki agar aapko nahi malum ye sab cheezon ke bare mein, you know riding this bike is very different than riding any other bike. To aap nahi malum jaisa isko aisi detadi bhaga diye hai, bhagne ko bhagya thi magar rukne khat gand phatke aap seedha ghus jate jaake. You know detadi dhinkadi pocha ma hata seedha seedha. So you have to understand the machine, know the machine, and you know it's crazy because वो engine braking का भी क्या है. अब engine braking mode में आ गए आप brake छोड़ते आप expect करते गाड़ी फ्री होंगी, बुला नहीं होती, स्लो होती, पीछे ले कौन की उड़ आगे चल जाते. सो यू नो ये छुटमुट चीज़ें ज़रा मालूम रहना. अब आजकल इंडिया का बाइकिंग कल्चर तो इतना चुतियापन का है, खाली कावासाकी होना बोल रहे सब जने, कई को कंपनी वाला डिस्काउंटों पर देता है, ब्रांडिंग करता है वो बोल के. सो रेयर मशीन्स लाइक दीज एंड दी अदर एक्जॉटिक मशीन्स दे डोंट गेट दी अटेंशन दे डिजर्व. यहाँ के चूतियों को क्या है टेक्निकल चीज़ें भी नहीं मालूम. अब DCT ट्रांसमिशन क्या है भी नहीं मालूम रहता चूतियों को, खाली एक वीडियो गाड़ी की डिलीवरी ले रहे हो तो बुला 100 वीडियोज आते रस्ते के, ये करो वो करो हगरो मूत्रो माइज, एक ही चीज़ आती प्राइस टैग माइन्यू 30 लाख रुपीज सुपर बाइक लाइट पावर ड्रिफ्ट देंगे इधर को भाई. यस CBR 250 दिखती बोल के बहुत जने बोलते हैं लेट्स एड्रेस द एलिफेंट इन द रूम, बट द रियलिटी इज 250 का शेप इससे इंस्पायर हुआ था, तो दैट्स वाई द सिमिलैरिटीज. एनीवेज आई एम गोना स्टॉप, आई एम गोना ग्रैब अ चाय एंड आई एम गोना हेड बैक होम. और ये ज़बरदस्त पल्सर के मुठियाँ डाल दिए हम इस पर सो दैट लुक्स एंड राइड्स कम्फर्टेबली. So isn't that just beautiful, the disc inside and the shaft here, you know, I don't know, call me weird but such things give me orgasms. So see, I'm somebody who loves, genuinely loves motorcycles and shuru se apan 250 hallu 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 scale up kare, and you know I feel weird saying this again and again but I really wish to see more people like these, like this. फॉन्ड ऑफ द बाइक भाई खुली बात है, अब तक तो मेरे को अपने ऐसा कोई दूसरा बंदा नहीं मिला जो गाड़ी को इतना शौक से. अब यू नो एवरीबडी आस्क मी व्हाई आई यू नो आई पिकअप रियली रेयर एग्जॉटिक बाइक्स. उन लोगों को पूरा घर पे खोलता हूँ, बनाता हूँ, उन लोगों के वर्किंग सीखता हूँ कैसा रहता क्या रहता, अपना शौक करता हूँ, लॉन्ग टूर्स मारता हूँ. आई यूज़ द बाइक, आई बिलीव बाइक्स आर मेंट टू बी यूज्ड, यू नो देयर नॉट सपोज्ड टू बी अ स्टाइल स्टेटमेंट और फैशन स्टेटमेंट. इस्तेमाल करता हूँ जब दिल भर जाता फूक देता हूँ. सो यू नो करो भाई और शौक करो. ये इन्फ्लुएंसरों की मार्केट ऐसी छुतियापा हो गई है, माकड़े फेस वॉशों से लेके पैम्परों से लेके जो मुँह को आया बेच रहे हैं. और माँ चलो ठीक है बेचो, लेकिन
ये बाइकों के रह के आप ये क्या चुत्यापा कर रहे हैं? But at least I want to see one person who's genuinely, you know, गाड़ी का पूरा A to Z खोल सकना, गाड़ी की गाड़ी के बारे में मालूम रहना, यू नो। भाई छपरियों के वास्ते बिल्कुल भी नहीं है देखो गाड़ी है, बिकॉज आप वो खड़ी जगह पेच कर सकते रहे वहाँ मारने का, रनिंग में क्लच पकड़ के रहे मारने का शायद ही नहीं है कहीं आप गफलतन था खड़ी जगह देते दर्र बोल के निकल जाती। और उससे डेंजर क्या है वो तो कभी आप ऐसी गफलतन बिना न्यूट्रल में गियर में रुके हुए बाजू से आपका दोस्त आ गया सलाम पट्टे बोल के था फिरा दिया बोले तो लट्ठू का था निकल जाती जमीन चक्कर का था गोल गोल फिरती फिर रोड पे गाड़ी खाली। और भाई सबसे गलीज चीज़ माइलेज आउट है ये गाड़ी का, 10 भी नहीं दे रही इतना गलीज माइलेज है, तो ना माइलेज रियली टेरेबल। इनका मैं करूँ पर्सन लाइक मी जो गोल्ड विंग R1 ऐसे गाड़ियाँ चलाया, मैं बोल रहा हूँ माइलेज कुप्पा है बोले तो सोच लो आप कितना कुप्पा है। इसके अलावा होंडा इज़ रिलायबल, आई जस्ट डोंट नो हाउ टू गेट द DCT रिपेयर्ड इफ़ एंड वेन इट फेल्स। शोरूम वालों को भी नहीं रहता आइडिया, सो दैट्स देयर।